सदाबहार एक ऐसा पौधा है जो कहीं भी आसानी से लग जाता है। मुझे तो लगता है कि इसे स्पेस में भी फेंक दिया जाए तो वहां भी बाहर आ जाएगा। इसे किसी भी नीली काली पीली मिट्टी में लगा सकते हैं। अगर आपसे फिर भी नहीं लग पा रहा है तो 50% मिट्टी, 30% कोकोपीट या राइस हस्क और 20% कंपोस्ट को मिलाकर उसमें सदाबहार लगाएं। इस पौधे को कटिंग या बीज से भी तैयार किया जा सकता है। तो आप भी सदाबहार लगाएं और पूरी गर्मियां रंग बिरंगे फूल पाएं।